तो इस तरह के और इस तरह के और इस तरह के साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री। तो आज इसी वीडियो में बात करेंगे ऐसे YouTube पर हज़ारों लाखों साउंड इफेक्ट जो आप लोग फ्री डाउनलोड कर सकते हो। कई तरह के वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा जो फ्री साउंड इफेक्ट चलते रहते हैं और उसमें छोटा सा आवाज़ रहता है, जैसे सब्सक्राइब एनिमेशन में आप लोग ने देखा होगा जो साउंड इफेक्ट चलते रहते हैं, वो सब आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल फ्री। तो वीडियो में बात करेंगे, और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आगे की वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी वाले बेल आइकन को क्लिक कर लेना। तो चलिए शुरू बात करते हैं आपको कहाँ से आप लोग ऐसे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो आज मैं एक ऐसा वेबसाइट बताऊंगा, उसके थ्रू आप लोग साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, कभी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको अपना मोबाइल ओपन कर लेना। मोबाइल ओपन कर लेकर वहाँ से आपको ओपेरा मिनी डाउनलोड कर लेना। अगर डाउनलोड नहीं किया तो गूगल प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर लेना। और उसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च में लिखना है अपबीएट लिख लिया और वहाँ पे ये वेबसाइट आ जाता है आपको। तो सबसे फर्स्ट ऑप्शन पे उस पर क्लिक कर लेना है आपको। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इतने सारे ये सब बैकग्राउंड सॉन्ग मिल रहे हैं। तो बैकग्राउंड सॉन्ग आपको डाउनलोड यहाँ से नहीं करना है, आपको कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। सब्सक्रिप्शन लेके ही आप बैकग्राउंड म्यूजिक डाउनलोड करना है। और आप बात करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं फ्री साउंड इफेक्ट, इस पर क्लिक करना है आपको सिंपली। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं नो कॉपीराइट इशूज़ रॉयल्टी फ्री MP3 डाउनलोड, तो ये लिखा है आपको। तो MP3 जो साउंड इफेक्ट है तो आप लोग फ्री डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से। और ऐसे देख सकते हैं पॉप एंडिंग, वेल डन और क्राफ्ट का ऐसे हज़ारों साउंड इफेक्ट यहाँ पे मिल रहे हैं जो आप लोग साउंड किट डाउनलोड कर सकते हो। तो ये सब देख सकते हैं कट एस्टिंग, और यहाँ पे देख सकते हो बॉडी से रिलेटेड और टेक्निकल आप लोग साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल फ्री। तो इस पर टेक्निकल पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देख सकते हो नो कॉपीराइट इशूज़ रॉयल्टी फ्री MP3 डाउनलोड। तो ये साउंड इफेक्ट में कभी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, आप लोग इसका म्यूजिक कोई भी यूज़ मत करना, कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। म्यूज़िक तभी यूज़ करना जब आपको सब्सक्रिप्शन लेना उसका, तब म्यूज़िक उसका ऐप ओपन करना या यूज़ करना। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐसे हज़ारों साउंड इफेक्ट मिल रहे हैं। उस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आप आता हूँ मैं क्रिएटर्स पे, और यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इस साउंड इफेक्ट को। तो क्रिएटर्स पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देख सकते हैं पॉप, ये साउंड इफेक्ट ज़्यादातर चलता है। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको ओपन का ऑप्शन आएगा और एक डाउनलोड का, उस पर डाउनलोड ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना, ये आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। तो ऐसे आप लोग देख सकते हो केस रजिस्टर का आपको साउंड इफेक्ट मिल जाता है जो आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे ऐसे ही बहुत सारे लाखों हज़ारों साउंड इफेक्ट आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन जो ये साउंड इफेक्ट है इस पर जो ये स्टार छपा है उस पर आपको सब्सक्रिप्शन दिख रहा है, ये पेड साउंड इफेक्ट है, इसको आप लोग डाउनलोड नहीं करना है। इस पे भी आपको कॉपीराइट क्लेम मिल सकता है। आप लोग उसी पर डाउनलोड साउंड इफेक्ट उसी को डाउनलोड करना जिस पर ये स्टार का एरो उस पर नहीं दिखाई देता हो, तो उसी को आपको डाउनलोड करना है। और अब बात करते हैं यहाँ पे थ्री ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करते हो तो यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे मिल जाता है ढेर सारे साउंड इफेक्ट ऐसे। और यहाँ पे बूस्ट का साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो जो काफ़ी वीडियो में आपको चलता है, दिखाई देता है। और ऐसे आप लोग यहाँ पे बटन पुश, ये भी साउंड इफेक्ट आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, जो कि जब आप उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे दिखाई देगा ओपन, तो उसको आप लोग सुन सकते हो। और दूसरे में दिखाई देगा डाउनलोड, तो उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना है, इसका कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक डाउनलोड नहीं करना है, कॉपीराइट क्लेम आएगा। सब्सक्रिप्शन लेके ही म्यूजिक डाउनलोड करना। और यहाँ पे देख सकते हो ये भी साउंड इफेक्ट है जो मेटालिक बेल है, जो ये घंटी वाले साउंड इफेक्ट चलता रहता है ज़्यादातर। तो इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है फ्री 3 डाउनलोड रेनोवेट मंथली और नो कॉपीराइट, नो यूट्यूब कॉपीराइट क्लेम और 30% कैटलेस एक्सेस। तो ये बता रहा आपको इस पे साउंड इफेक्ट पर कभी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, ये बिल्कुल फ्री है। और यहाँ पे एक सब्सक्रिप्शन भी आप लोग ले सकते हो जो कि बिल्कुल फ्री है, देख सकते हो ये
90 मंथ आप लोग ले सकते हो ये सब्सक्रिप्शन। अनलिमिटेड म्यूजिक आप लोग डाउनलोड कर सकते हो सब्सक्रिप्शन लेके। ढेर सारा अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो समझ गए होंगे आप लोग क्या करना है। इससे आप लोग हज़ारों साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं नो यूट्यूब कॉपीराइट क्लेम दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप लोग समझ गए होंगे कि कहाँ से आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है। ये वेबसाइट बहुत ही आसान तरीका है। मैं अपने जो भी वीडियो में साउंड इफेक्ट डाउनलोड करता हूँ यहीं से करता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, और आप लोग कमेंट भी किया करो जिस पर मैं वीडियो बनाऊँ, ताकि अच्छे एक्सपेरिमेंट कर सकते। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।